पहले आपको ऐसा प्लस बनाना पड़ेगा, स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है आपको। चलो बनाते हैं। स्टार्ट में प्लस तो बन गया। अब आपको इसको जोड़ना है। मुझे फॉलो करते जाइए। आपको ये ट्रिक करते जानी है जब तक ना बने। स्क्रीन पर दिखाई दे रही है आपको ट्रिक। अब ट्रिक तो बन चुकी है। 2000 सब्सक्राइब कंप्लीट के बाद मैं 2 गिव अवे करूँगा।